हेलो अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और हम सब भी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं। तो हम जा रहे थे अपनी एक सिस्टर इन लॉ के यहाँ, वहाँ हमें इनविटेशन था। तो हम जा रहे थे एक और सिस्टर इन लॉ के साथ एक दूसरे सिस्टर इन लॉ के पास। तो वो था मेरा आउटफिट और हल्की फुल्की मेकअप के साथ, क्योंकि हम ज़्यादा मेकअप करते नहीं हैं। और यहाँ आते ही मैं यहाँ लॉन्च में फंस गई। काफ़ी तेज़ बारिश हो रहा था, ये देखें, जिसकी वजह से हम आगे जा भी नहीं पाए, क्योंकि साथ में अनाबिया थी, वो भीग जाती, बीमार हो जाती। इस डर से हम सब इधर ही छिपे पड़े थे। और जब बारिश छूटी, लगभग 10 मिनट के बाद हम बैठे लॉन्च पे, हम और ये रही मेरी वो सिस्टर इन लॉ, इसके साथ हम जा रहे थे। और बारिश होने की वजह से देखिए, ये देखिए नदी में कितनी ज़्यादा पानी हो गई है। तो आप बताना ये कौन सा घाट है जिसको हम पार कर रहे हैं। और ये व्यू बहुत ही सुंदर था, अच्छा लग रहा था देखने में। सारे लोग यहाँ पे वीडियो बना रहे थे। उसके बाद उतरने के बाद हम जा रहे थे, तो थोड़ा सा वीडियो यहाँ पे भी लिए। हम बहुत कुछ सामान भी ख़रीदे, मिठाई वगैरह, बट उतना टाइम नहीं मिला वीडियो करने के लिए। तो छोटी सी ही वीडियो थी और इसके आगे शूट नहीं कर पाए। बारिश भी तेज़ थी, आने के टाइम पे बाबू भी थी गोद में। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।